किसान शहर से एक अमरूद का पौधा लाता है। खेत में जाकर वह पौधा लगाता है। धूप तेज है और गर्मी बहुत है। पौधा मुरझाने लगता है। पास ही एक बंदर बैठा है। बंदर नदी की ओर दौड़ता है, पानी लाता है और पौधे को पानी देता है। ऐसा वह रोज करता है। कुछ समय बाद पौधा बड़ा हो जाता है और उस पर मीठे अमरूद लग जाते हैं। किसान और बंदर मिलकर अमरूद खाते हैं और खुश होते हैं। फिर बंदर रोने लगा, आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।